अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं होम्योपैथी विद डॉक्टर। आज मैं आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन जस्टिशिया के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये हमारे जिस्म में किस तरह एक्ट करती है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसकी अलामात क्या हैं, कौन कौन सी सिम्टम्स होनी चाहिए जिसमें आप इसे ले सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी डिजीज़ में ये मेडिसिन इस्तेमाल की जा सकती है। सबसे पहले हम चलते हैं सिम्टम्स की तरफ। अगर आपको रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है किसी भी किस्म का, मिसाल के तौर पर आपको कफ है या लंग्स में इन्फेक्शन है, कोई भी आपको रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, तो उसको दूर करने के लिए ये जस्टिशिया मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से मुतल्लिक कोई भी उलझन है, कोई भी तकलीफ़ है, तो आप जस्टिशिया मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम चलते हैं सिम्टम्स की तरफ कि कौन कौन सी सिम्टम्स होंगी तो आप जस्टिशिया को इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले, अगर आपको सर दर्द है, आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और ये दर्द लाइट पड़ने की वजह से या शोर की वजह से या सर्दी की वजह से बढ़ जाता है, इन सूरत हाल में ये दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो ये उसकी एक सिम्टम है। उसके बाद अगर आपको नाक में जलन होती है या आपको नाक से पानी बहुत ज़्यादा बहता है, आपको छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, तो ये इसकी एक सिम्टम है। उसके बाद अगले नंबर पे है, अगर आपको बहुत लंबे अरसे तक छींकें आती रहें या आपके नाक से पानी आता रहे, तो आपका जो स्मेल एंड टेस्ट का जो सेंस है वो भी ख़त्म हो जाएगी। इतना सवेयर केस होता है ये। उसके बाद अगर आपके गले में दर्द है, आपको निगलने या पीने में दिक्कत महसूस होती है, जब आप निकलते हैं या पानी पीते हैं तो आपके गले में दर्द होता है, तो ये इसकी बहुत ही इम्पोर्टेंट सिम्टम है। उसके बाद अगर आपको ड्राई कफ है, सूखी खांसी है, या आप एकदम से खांसने लग जाते हैं किसी से बात करते वक्त, जब आप लोगों से बात करते हैं आधे घंटे के बाद या घंटे के बाद आपको एकदम से खांसी होती है और वो खांसी बलगम भरी होती है, तो आप अपने आवाज़ में नहीं रहती, इतनी तेज़ खांसी होती है, तो आप जस्टिशिया मेडिसिन लें। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सिम्टम है जस्टिशिया मेडिसिन लेने की। उसके बाद अगर आपको सांस में दिक्कत होती है, क्योंकि आपके जो गला है वो बलगम से भरा रहता है, जिसकी वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, आपको सफोकेशन होती है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम है इसका। उसके बाद चूँकि आपका गला जो है वो बलगम से भरा रहता है, जिसकी वजह से आपको बोलने में तकलीफ़ होती है। अगर इसके साथ साथ आपकी आवाज़ में भारीपन आ गया है, आपकी आवाज़ भारी हो गई है, क्योंकि आपका जो गला है वो भरा हुआ है बलगम से और आपकी आवाज़ भारी हो गई है, तो ये भी इसके साइन और सिम्टम्स में से एक सिम्टम है। उसके बाद अगर आपके गले में दर्द है, आप जब बोलते हैं या पीते हैं या कुछ निकलते हैं तो आपके गले में दर्द रहता है, तो ये भी एक सिम्टम है, इसका बहुत ही इम्पोर्टेंट सिम्टम है। उसके बाद अगर आपको लंबे अरसे से यही कंडीशन जारी रहती है तो आपको वूपिंग कफ हो जाती है। वूपिंग कफ में आप जब खांसते हैं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ पैदा होती है खांसने की। उसके बाद हम चलते हैं जी डिजीज़ की तरफ कि कौन कौन सी डिजीज़ होंगी तो आपको जस्टिशिया मेडिसिन लेनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जस्टिशिया मेडिसिन जो है वो हमेशा मदर टिंक्चर में इस्तेमाल करनी चाहिए। मदर टिंक्चर या 30x पोटेंसी में इस्तेमाल करें। उसके बाद सबसे पहले अगर आपके सर्दी की वजह से खांसी होती है या आप किसी भी किस्म की खांसी है, तो उस डिज़ीज़ के इलाज के लिए आप जस्टिशिया मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद अस्थमा में ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आपको अस्थमा है तो आप आधे कप पानी में 30 कतरे डालकर दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा मौसर साबित हो गई है। उसके बाद अगर आपको ब्रोंकाइटिस है,
आपके ब्रोंकाई में या ब्रोंक्यूल्स में इन्फेक्शन है, वो सूजे हुए हैं, आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है वो बलगम से भरे हुए हैं, म्यूकस से भरे हुए हैं, तो आप जस्टिशिया मेडिसिन लें। उसके बाद अगर आपको लंग इन्फेक्शन है, आपके लंग्स में किसी किस्म का भी कोई इन्फेक्शन है, तो उसके इलाज के लिए भी आप जस्टिशिया मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के सबसे जो मेन सिम्टम है वो है जी बहुत ज़्यादा खांसी होना, सफोकेशन होना, खांसी के साथ साथ नज़ला होना, उसके बाद बहुत ज़्यादा छींकें होना, ये सब सिम्टम्स हैं जस्टिशिया मेडिसिन लेने के, और आप बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव पाएंगे इसे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको जस्टिशिया मेडिसिन के बारे में तमाम मालूमात दे चुका हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।